दोस्तों, आज पंडिताइन जी घर से परेशान होकर नहर के पास मरने के लिए आती है, लेकिन तभी उनको वहाँ पर कुछ ऐसा दिखाई देता है तो उनका मुंह खुला का खुला ही रह जाता है और वह भगवान की तरफ हाथ जोड़कर जल्दी से सुनहरा मटका लेकर वहाँ से भागने ही चलती है। पर इतने में उनके पैर में ठोक लग जाती है तो मटका दूर जाकर फूट जाता है। फिर उसमें से जोरदार लाइट निकलती है और वहाँ पर एक बहुत ही भौकाली भूत प्रकट हो जाता है। तो पंडिताइन जी उसकी तरफ हाथ जोड़कर खड़ी हो जाती है। तभी दयालु भूत अपनी जादुई शक्तियों से उसके आगे ढेर सारा सोना चांदी गहना रख देता है। यह देखकर पंडिताइन बहुत खुश होकर भूत से लव यू बोलती है और गहने लेकर उसकी तरफ फ्लाइंग किस मारती हुई चली जाती है। इधर जिन भी अपनी दुनिया में वापस चला जाता है। तभी ऊपर बैठे चंगू मंगू पंडिताइन जी के गहने देकर हक्का बक्का रह जाते हैं और नीचे आकर उसका पीछा करने लगते हैं। तभी उस महिला को शक होता है। इतने में चंगू मंगू पीछे गंदे कीचड़ में लौटने लगते हैं और जब पंडिताइन घूमकर देखती है तो वहाँ पर कोई नहीं होता है। तो वह गहने की पोटली लेकर वहाँ से निकल पड़ती है। तभी उसके पीछे से चंगू मंगू भी लग जाते हैं, बट चंगू वहीं पर छींक देता है। तो महिला को फिर से शक हो जाता है, इसलिए वह दोनों वहीं पर धोख बनकर खड़े हो जाते हैं। तब वहाँ पर पंडिताइन जी आती है और उन दोनों को चेक करती है। फिर अपनी उंगली से चंगू मंगू को वहीं पर गिराकर चली